ये है पाकिस्तान का फाइटर जेट थंडर और ये है इंडियन का फाइटर जेट रफाल। पाकिस्तान का थंडर इतना तेज है कि बादलों को चीरते हुए हवा में उड़ता है और इंडिया का रफाल इतना तेज उड़ता है कि साउंड को पीछे छोड़ देता है। पाकिस्तान वाले कहते हैं कि हमारा फाइटर जेट बहुत तेज उड़ता है, पर इंडिया वाले आगे आकर कहते हैं कि हमारा फाइटर जेट सबसे तेज उड़ता है। फिर इन दोनों में एक जबरदस्त रेस का मुकाबला होता है, पर आखिरी फैसला वोटिंग से किया जाएगा। अगर पाकिस्तान को जिताना है तो कमेंट करो और इंडिया को जिताने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो। देखते हैं कौन जीतेगा।